नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल सरकारी अलर्ट में। तो दोस्तों आज हम फिर एक रेलवे अपडेट लेके आए हैं दोस्तों, जो कि इधर आपको मैं ऑफिशियली नोटिफिकेशन से बताऊंगा दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, यहाँ आपके रेलवे का जो रिजल्ट आया था दोस्तों, जो कि CBT 1 था, वो दोस्तों कैंसिल कर दिया गया है। वो रिजल्ट दोस्तों आपको फिर से आएगी। बहुत लोगों का कंप्लेन आ रहा था कि कोई पास हो गया, किसी का ज़्यादा मार्क्स है। और दोस्तों नॉर्मलाइजेशन जो था वो अच्छे से नहीं किया था रेलवे ने। तो दोस्तों रेलवे ने फिर से ऑफिशियली, और दोस्तों आपको बता दूं कि रेलवे का जो भी CBT का था डेट, वो नया डेट आया है। तो आइए हम दोस्तों इसकी पूरी जानकारी ले लेते हैं इसकी ऑफिशियली नोटिफिकेशन से। एक और बात दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल सरकारी अलर्ट को सब्सक्राइब करें और उसके बगल में दिए हुए बेल आइकन को जरूर दबाएं, क्योंकि मैं दोस्तों ऐसे ही गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड वीडियो अपने चैनल पे अपलोड करते रहता हूं। तो ठीक है, तो ये दोस्तों मेरे सामने रेलवे द्वारा निकाला गया ऑफिशियली नोटिफिकेशन दोस्तों, जो कि रेलवे द्वारा ऑफिशियली जारी किया गया था, जो कि संदर्भ में है दोस्तों कि आपका रेलवे का जो भी एग्ज़ाम डेट है। जैसा कि दोस्तों यहाँ रेलवे अपना इशू दे रहा है कि फर्स्ट स्टेज में उसने आंसर की और क्वेश्चन पेपर जारी किया था दोस्तों, तो वो किसी के साथ टैली नहीं कर रहा है और उसमें दोस्तों बहुत सारी गड़बड़ियाँ पाई गई। तो इसलिए दोस्तों यहाँ इसे लिखा गया है, आफ्टर दिस रिव्यू फाइनल कीज अलॉन्ग विथ रिवाइज स्कोर विल बी पब्लिश्ड अगेन। तो दोस्तों जो कि आपका पहला जो रिजल्ट था वो दोस्तों कैंसिल कर गया और फिर से दोस्तों अगर आपका इसमें कुछ होने लायक होगा, कुछ नंबर बढ़ने लायक होगा, तो फिर से दोस्तों रिजल्ट आपका फिर से पब्लिश किया जाएगा। और दोस्तों जब RRB भी, और दोस्तों इसमें ये भी लिखा गया है कि RRB हैज़ ऑल्सो रिसीव्ड रिप्रेजेंटेशन रिक्वेस्टिंग पोस्टपोनमेंट ऑफ सेकंड स्टेज CBT। और दोस्तों बहुत लोगों का कंप्लेन आ रहा था कि उनका दोस्तों रेलवे का जो ALP का CBT 2 परीक्षा है और दोस्तों ग्रुप D का जो भी CBT 1 परीक्षा है, वो दोनों दोस्तों एक ही दिन कोलाइड कर जा रहा है। तो इसलिए दोस्तों रेलवे ने अभी फ़िलहाल आपको 12 दिसंबर तक दोस्तों आपका वो जो CBT 2 था वो कैंसिल कर दिया गया है और दोस्तों जो CBT है वो अब दोस्तों 24 दिसंबर से शुरू होगा। तो बहुत ही अच्छी जानकारी दोस्तों रेलवे द्वारा आई है। अब आपको बहुत ही ज़्यादा मौका मिल गया दोस्तों, और 12 दिन आपको मौका मिल गया तैयारी करने के लिए। खूब अच्छे से तैयारी करें दोस्तों और बने रहें हमारे चैनल सरकारी अलर्ट के साथ और भी ऐसे लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो ठीक है दोस्तों, हमारे चैनल सरकारी अलर्ट को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबा दें। ठीक है दोस्तों, थैंक यू।